ये आवाज सुनकर लगेगा कोई डेंजर आवाज है, लेकिन ये सिर्फ बर्ड्स हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप अपने माँ बाप से प्यार करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करो। फैक्ट नंबर 1, ग्रेट हॉर्न्ड आउल की आवाज डीप और डार्क होती है। जंगल में ये बोले तो ऐसा लगता है जैसे कोई वार्निंग दे रहा है। फैक्ट नंबर 2, कॉमन लून की आवाज रोने और हंसने के बीच होती है। रात के टाइम लेक के पास सुनो तो दिल कांप जाता है। फैक्ट नंबर 3, बुश स्टोन कर्ल्यू की स्क्रीम इंसान जैसी होती है। लोग इसे सुनकर भाग जाते हैं।